जय श्री महाकाल। संतों, आपको मैं आज एक बहुत ही दुर्लभ वशीकरण उपाय बताने जा रहा हूं। इसको करके आप अपने अंदर सम्मोहन शक्ति जागृत करेंगे और सारी दुनिया ही आपकी वशीभूत होगी। खास तौर पे वो जिनको आप निश्चित रूप से चाहते हैं, अपना मानते हैं, किंतु वो आपको अपना नहीं मानते हैं। तो करना आपको क्या है? आपको एक काला कपड़ा लेना है, स्क्वायर में, पूरा स्क्वायर में हो। उसको स्क्वायर में ना हो तो स्क्वायर में उसको काट लें। पहले उस काले कपड़े पे आपने सबसे पहले सिंदूर के साथ, लाल सिंदूर के साथ सबसे पहले उस इंसान का नाम लिखना है उस कपड़े पे। उसके बाद उस पे आपने थोड़े से चावल डाल देने हैं। उसके बाद 7 लौंग डाल देने हैं और फिटकरी का पाउडर बना के उस पे डाल देना है। और उसके पश्चात आपने उस इंसान का स्मरण करना है बहुत ध्यान से, जिसको आप मन से चाहते हो, आत्मा से चाहते हो, उसका स्मरण करना है। उसके पश्चात आपको बिल्ली के थोड़े से बाल लेने हैं। यही सबसे कठिन है, लेकिन आप ले सकते हैं, क्योंकि आजकल बहुत सारे पेट क्लिनिक्स हैं, शॉप्स हैं, आप वहां से लोग कटिंग करवाते हैं बिल्लियों की। तो आप उनके किसी भी बिल्ली के, कोई भी बिल्ली हो, थोड़े से बाल लेने हैं, अपनी मुट्ठी में थोड़ी देर रखना है उनको और 3 बार उस इंसान का नाम लेके फूंक मारनी है। उस पे वो भी डाल देना है और उसको पोटली बना के बांध देना है। बांधना केवल काले धागे से ही है उसको। और वो पोटली अपने पास रखनी है। स्मरण से आपको 21 दिन तक वो पोटली अपने साथ रखनी है। दिन हो या रात हो, अपने साथ ही रखनी है। और ये भी कोशिश करनी है कि किसी और को ना वो दिखे, किसी और को ना उसके बारे में पता चले। दिन हो, रात हो, सुबह हो, शाम हो, आपने वो पोटली अपने पास ही रखनी है और उसका स्मरण रखना है उस इंसान का। और 21वें दिन आपने वो पोटली को नदी में विसर्जन कर देना है। उसके बाद आप देखिएगा कि वो इंसान कैसे आपकी ओर आकर्षित धीरे धीरे होने लग जाएगा और वशीभूत। जय श्री महाकाल।